إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ بہت جلد چند گھنٹوں بعد رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہمارے سروں پر سایہ فگن ہونے والا ہے اس ماہ کا اس مہینے کا بڑا ہی انتظار کیا جاتا ہے اور یقیناً مہمان جس قدر جتنا زیادہ قیمتی ہوتا ہے اسی قدر اس کا انتظار بھی کیا جاتا ہے اور اگر مہمان ایسا ہو جس کی قدر و قیمت جس کا احترام خود رب العالمین فرماتا ہو تو پھر اس کے انتظار میں اس کے اہتمام اور اس کی تیاری مزید بڑھ جاتی ہے اس مہینے کا اللہ رب العالمین احترام فرماتا ہے اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ نے نزول قرآن کے لیے اسی مہینے کا انتخاب فرمایا قرآن جو ہماری مقدس کتاب ہے اس کے نزول کے لیے اسی رمضان المبارک کے مہینے کے انتخاب ہوئے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن اور قرآن کیا ہے ایک معجزہ خالدہ ہے اللہ کی طرف سے ہمیشہ کا معجزہ ہے اللہ نے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی معجزہ ضرور عطا فرمایا مگر ان کا معجزہ ہمیشہ کا نہیں تھا ایک محدود وقت کے لیے تھا موسیٰ علیہ السلام جب تک زندہ رہے یدِ بیضہ بطور معجزہ قائم رہا ان کی لاٹھی اژدہا بنتی رہی اور طرح طرح کے کرشمہ دکھاتی رہی مگر جو ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے انتقال ہوا ان کے ساتھ ان کا معجزہ بھی ختم ہو گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام
कोढ़ियों को, नाबीनाओं को अल्लाह के अम्र से शिफा देते थे, मुर्दों को अल्लाह के हुक्म से जिंदा कर दिया करते थे, मगर जैसे ही जो ही उन्हें उठा लिया गया उनके साथ उनका मौजजा भी खत्म हो गया। मगर हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी हयात मुबारका में भी आपका ये मौजजा कायम था और आज भी जिंदा व जावेद है और कयामत की सुबह तक कायम और दायम रहेगा। इसका एजाज पूरी दुनिया के ऊपर कायम है। ये किताब हमारे पास है मगर हमें इस किताब को पढ़ते नहीं, इस किताब को देखते नहीं है। दुनिया मुखालिफीन इस्लाम के दुश्मन इस किताब को पढ़ करके तरक्की के मनाज़िल तय कर रहे हैं और जिस कौम के लिए कुरान आया उसे ताकों में सजा करके रख दिए, उस पर जितना अफसोस किया जाएगा। तो इस महीने का एहतराम अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रमजान का महीना आता अपने अस्हाब को सहाबे किराम को मुबारकबाद देते हुए बशारत दिया करते थे कि ऐ मेरे सहाबियों सुनो, कद जा रमजान, रमजान आ चुका है, शहर मुबारक, बड़ा ही बाबरकत वाला महीना है, बड़ा ही खैर बरकत वाला महीना है। ये जअलल्लाहु सियामहु फरीदा, अल्लाह ने इसके रोजे फर्ज करार दिए हैं, एक भी रोजा छूटने ना पाए किसी भी तरीके से, कोई आदमी एक भी रोजा छोड़े नहीं। इमाम इब्ने मुंजरी रहमतुल्लाह ने, इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह ने और इसी तरीके से सही इब्ने खुज़ैमा और सही इब्ने हिब्बान की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए आपके पास दो फरिश्ते आए, उठा करके लेकर के गए आपको आलम बरज़ख में, वहां आपने बहुत सारे मनाज़िर देखे, एक मंजर आपने देखा, चीखने चिल्लाने की आवाजें आपने सुनी, कहा जिब्रील ये चीखने और चिल्लाने की आवाजें कैसी हैं, ये आहो बका कैसा है, ये शोर शराबा कैसा है। जिब्रील ने कहा अल्लाह के रसूल ये जहन्नमियों की आहो बका का शोर है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगे ले जाया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे एक मंजर देखा कि कुछ लोगों को उनकी एड़ियों के बल उल्टा लटका दिया गया है, मुशक्तों का तुम नष्टाक हो, उनके जबड़े उनकी बाछड़ी चीर दी गई है, तसील अशबाक हम दमन, और उनके जबड़ों से उनकी बाछों से मुसलसल ये जो होंठ के दोनों अतराफ के किनारे हैं कोने हैं इनसे मुसलसल तसील अशबाक हम दमन मुसलसल खून बह रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फरिश्तों बताओ ये कौन लोग हैं जिनको यह सजा मिल रही है, किस जुर्म की पादाश में इन्हें यह सजा मिल रही है और क्यामत तक मिलती रहेगी, ये कौन लोग हैं, इनका जुर्म क्या था। फरिश्तों ने कहा अल्लाह के रसूल यह आपकी उम्मत के वो लोग हैं, अल्लज़ीन युफ्तिरूना क़ब्ल तहिल्लत सौमिहिम, जो रोजा इफ्तार करने से पहले इफ्तार कर लिया करते, पूरा दिन भूखे प्यासे रहे, भूख और प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त किया। इफ्तार में चंद मिनट बाकी है, 15 मिनट आधा घंटा बाकी है, इफ्तार के वक्त से पहले ही उन्होंने इफ्तारी कर लिया, ये वो लोग हैं जिनको ये सजा मिल रही है। तो बताओ वो लोग जो पूरा दिन रोजा रखते ही नहीं है, पूरा दिन खाते पीते होटलों के अंदर पर्दों के पीछे, फिर उनका क्या हश्र, उनका क्या अंजाम होने वाला है, गौर करने की जरूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जअलल्लाहु सियामहु फरीदा, अल्लाह ने इसके रोजे को फर्ज करार दिया है, एक भी रोजा छूटने ना पाए सिवाय अहले आज़ार के, जिनके पास कोई शरई उज्र है, कोई मरीज है, कोई मुसाफिर है, हामिला और मुर्दिया खवातीन है, या ऐसे उम्र रसीदा अफराद हैं जिनको हर घंटे दो घंटे पे पानी की खाने की टेबलेट की जरूरत पड़ती है, इनके पास शरई आज़ार है, शरई उज्र है, इनके अलावा कोई भी शख्स कसदन नामदन रोजा छोड़े हैं। आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुफ्तहु फीही अबवाबुल जन्नत, ये महीना ऐसा है कि अल्लाह ताला इस महीने के अंदर जन्नत के दरवाजे खोल देता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर देता है और
सर्क शयातीन को झगड़ देता है। फी लैलतुन खैरुन मिन अल्फ शहर, इस महीने के अंदर एक रात ऐसी है जो रात हजार महीनों की इबादत से अफजल और बेहतर है। मन हुरिमा खैरहा फकद हुरिम, जो शख्स उस रात की इबादत से उस रात की खैर से महरूम हो गया, हकीकत सबसे बड़ा अहमक बेवकूफ और सबसे बड़ा बदनसीब और सबसे हकीकी महरूम वही शख्स है जो इस रात की खैर और बरकत से महरूम हो। यही वो मुकम्मल हदीस है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान आते ही अपने सहाबे किराम को रमजान की मुबारकबाद देते हुए बशारत दिया करते थे। रोजा एक ऐसी इबादत है जो मुनफरिद भी है और बहुत कीमती और महंगी भी है। इस इबादत के ऐसे ऐसे खसाइस और ऐसे ऐसे इंफरादते हैं जो दूसरी इबादत को हासिल नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, الصوم لي وانا اجزي به, कि मेरी उम्मत के लोगों सुनो, अल्लाह फरमाता है कि रोजा ये मेरे लिए है, وانا اجزي به, और मैं ही इसका बदला दूंगा। यदौ طعامه وشرابه وشهوته من اجلي, बंदा अपने खाने को छोड़ देता है, अपने पीने को छोड़ देता है, अपने शहवात के उमूर को छोड़ देता है मेरे लिए, मेरी वजह से। अल्लाह अकबर। एक बंदा खाने पीने का आदि, सुबह में खाता, दोपहर में खाता, शाम में खाता है, जब चाहता तब पानी पी लेता है। अल्लाह फरमाता रोजा मेरे लिए है, ये मेरा बंदा अपनी आदत का गुलाम नहीं बल्कि मेरा गुलाम है, मैंने कह दिया खाने पीने से रुक जाओ, मेरा बंदा रुक गया है, वो अनाज से भी मैं इसका बदला दूंगा। ये इबादत ऐसी मुनफरिद इबादत है, इसमें रियाकारी का नमूद का कोई शायबा नहीं। दूसरी जो इबादतें हैं उसमें रिया उम्मूद का शायबा है, इम्कान मौजूद है। हो सकता है एक आदमी जिहाद के लिए जा रहा है, मुमकिन है कि वो अपनी ताकत को दिखाने के लिए, अपनी बहादुरी का लोहा मनवाने के लिए मैदान जिहाद में जा रहा है। एक आदमी नमाजें पढ़ रहा है, लंबे लंबे क्याम, लंबे लंबे रुकू, लंबे लंबे सजदे कर रहा है। हो सकता है कि वो अपने लंबे क्याम, लंबे रुकू और लंबे लंबे सजदों के जरिए अपने जुहद और तक्वा, अपनी पारसाई, अपनी तहारत, अपनी पाकी का मुजाहरा कर रहा हो कि मैं बहुत बड़ा मुत्तकी आदमी हूं, मैं बहुत बड़ा परहेजगार आदमी हूं। एक शख्स अल्लाह की राह में माल खर्च कर रहा है, खूब अल्लाह की राह में खर्च कर रहा है, हो सकता है कि वो अपने इस सखावत और बयासी और दरिया दिली से दूसरों के ऊपर अपना रोब दिखाना चाह रहा हो, अपनी धौंस जमाना चाह रहा हो कि देखो मैं कितना बड़ा दरिया दिल आदमी, कितना सखी और बयास हूं। दूसरी इबादतों में रिया का इम्कान है, मगर इस इबादत के अंदर रिया का दिखाने का कोई इम्कान नहीं। आदमी गुस्ल खाने के अंदर है, गुस्ल फरमा रहा है, गुस्ल खाने का दरवाजा बंद है, प्यास की शिद्दत से उसका हलक सूखा हुआ है, उसकी आवाज नहीं निकल रही है, वो चाहे तो वहां पर पानी के कतरे को अपने हलक से नीचे उतार सकता है, मगर अल्लाह का खौफ और फिक्र आखरत का जो इस्तेजार इबादत के अंदर है, पानी का एक कतरा भी वो अपने हलक से नीचे नहीं उतार सकता। इस इबादत के अंदर रियाकारी का कोई इम्कान नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, सौमु ली वअना अजज़ी बिही, रोजा मेरे लिए, मैं ही इसका बदला दूंगा। इमाम इब्ने वकीर रहमतुल्लाह कहते हैं कि कयामत के दिन जब बंदा मैदाने हश्र के अंदर जमा होगा, वहां खड़ा होगा अल्लाह के सामने, भूख और प्यास उसे नहीं लगेगी। किसे? जो रोजेदार होगा। क्यों? क्योंकि दुनिया के अंदर उसने अल्लाह के लिए भूख और प्यास को बर्दाश्त किया था। वो दिन जो 50,000 साल का होगा, वहां पर भूखे और प्यासे ना रहना ये बहुत बड़े शर्फ और फजीलत की बात है। अल्लाह ताला हम सबको ये शर्फ और फजीलत अता फरमाए। कयामत तुम 50,000 साल, अल्लाह फरमाएगा कुलो शराबो हनी लिबास लकुम फिल जन्नत खालिद, मेरे बंदो खाओ और पियो, उन अय्याम में खालिया की जगह है तुम्हारे लिए, तुमने मेरी वजह से भूखा रहा दुनिया के अंदर, मेरी वजह से प्यासे रहे दुनिया के अंदर, आज खाओ पियो। उस दिन खाना और पीना मिलना ये बहुत बड़े सआदत की बात है। रोजा ऐसी इबादत है
यदो तामहु व शराबहु अकुहु, बंदा अपने खाने को अपने पीने को अल्लाह की रजा के लिए अल्लाह को खालिस खुश करने की नियत से छोड़ देता है, बहुत बड़ी बात है। इस इबादत के दो मकसद हैं और इसका दो अहम पॉइंट है। अल्लाह फरमा रहे हैं अल्लाह किसी भी, मैं ही इसका बदला दूंगा। क्यों? क्योंकि मेरे अलावा कोई इसका बदला दे ही नहीं सकता है। मलाउल आला पर जो फरिश्ते अल्लाह के मौजूद हैं, मुकर्रर हैं, वो बंदों के तमाम आमाल का हिसाब लिखते हैं, नेकियों का अज्र लिखते हैं, मगर वो रोजे का हिसाब रोजे का अज्र नहीं लिखते। बंदा नमाज पढ़ता है, हज करता है, दीगर तमाम आमाल और नेकियां करता है, यहां तक कि अगर रास्ते से कोई तकलीफ दे पत्थर या कोई तकलीफ दे चीज उठा करके किनारे कर देता है तो उसका अज्र भी लिखा जाता है और अल्लाह के वो मुकर्रर फरिश्ते लिखते हैं, मगर रोजे का अज्र नहीं लिखते। क्यों? क्योंकि अल्लाह के उन फरिश्तों को भी मालूम नहीं है कि रोजे का अज्र क्या है। और बकिया जो जो अमल है उनके अज्र का आलम क्या है? अल-हसनतु ततवाफ इला सबे मेअति, नेकियां जो हैं अल-हसनतु अशर अम्थालिहा, नेकियों का जो अजर है वो बढ़ता रहता है 10 गुना से लेकर के 700 गुना तक और जहां तक अल्लाह चाहे। एक आदमी एक बंदा हज करने गया है, हो सकता है कि वो एक हज नहीं बल्कि 700 हज लेकर के वापस आ रहा हो। एक आदमी एक नमाज पढ़ता है वक्त की, हो सकता है कि वो एक नमाज का अजर और सवाब नहीं बल्कि 700 नमाजों का अजर और सवाब उसके नामा में लिखा जाए। यह आदमी की अपनी मेहनत, आदमी की अपनी कोशिश, आदमी के अपने लगन जज्बा तड़प इखलास और उसके ईमान और अकीदे पर मौकूफ है। आदमी का ईमान, आदमी की तौहीद, आदमी का इखलास जिस कदर मजबूत होगा उसके अजर में उतना ही ततजाब बढ़ती रहेंगी, उसके अंदर इजाफा होता रहेगा। आदमी उमरा करने के लिए गया हुआ है, हो सकता है कि वो एक उमरा नहीं 10 उमरे लेकर के वापस आए, 100 उमरे 500 700 उमरे लेकर के वापस आए। अल-हसनतु ततवाफ, नेकियां अजर ये बढ़ते रहते हैं 10 गुना से लेकर के 700 गुना। आप 1 रुपया अल्लाह की राह में खर्च करो, खुलूस है, इखलास है, ईमान है, तौहीद है, जज्बा है, तो आपका 1 रुपया अल्लाह की राह में 700 गुना तक पहुंच सकता है, 700 रुपया बन सकता है अल्लाह की राह में। अल-हसनतु ततवाफ, अल्लाह फरमाता मगर रोजा का अज्र 700 गुना नहीं बल्कि कितना है ये किसी को मालूम ही नहीं, उन फरिश्तों को भी मालूम नहीं। क्यों नहीं मालूम है? इसलिए कि बंदा अपने भूख और प्यास की शिद्दत को किसी को नहीं बताता है, रोजे की तकलीफ को किसी से नहीं बताता है। अल्लाह फरमाता है कि मेरा बंदा अपने इस रोजे और भूख और प्यास की शिद्दत को मेरे और अपने दरमियान खास रखना है, किसी को नहीं बताना। अनाजी भी मैं उसके बदले को किसी को नहीं बताऊंगा। ये इस वह अनाजी भी का मतलब है इसकी तशरीह। लिहाजा इस रोजे की हिफाजत करो, रिया और नमूस से बचाओ, तशहीर से बचाओ अपने इस रोजे को। सहाबी जलील हजरत मुआज़ इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु बिस्तर मर्ग पर है, जागने का आलम है, मौत के फरिश्ते का इंतजार हो रहा है, रो रहे फूट फूट करके। हजरत मुआज़ इब्ने जबल इल्म का समंदर, इल्म का पहाड़, रो रहे। सवाल किया गया कि आप क्यों रो रहे हैं, क्या दुनिया के फिराक और दुनिया के जुदाई के अंदर रो रहे हैं? कहा नहीं, रोना इसलिए आ रहा है, मैं रो इसलिए रहा हूं कि मुझसे 3 चीजें छूट गई, 3 चीज 3 अमल मुझसे छूट जाएगा। जनोल हवाजर, नंबर 1 गर्मियों की शिद्दत की प्यास, ये मुझसे छूट, रोजा नहीं कहा, गर्मियों की सख्त प्यास का जो आलम होता है उस पर सब्र का जो अमल है ये अमल मुझसे छूट जाएगा। अल्लाह, इसका मतलब ये है
कि सहाबे किराम की कोशिश ये होती थी, उनकी चाहत ये थी कि रोजा ये सख्त हो। आज हम क्या कहते हैं, रोजा बड़े इत्मीनान सुकून वाला हो, एसी लगा ले, फ्रिज लगा ले, कूलर लगा ले, ठंडे पानी का इंतजाम कर। जमुल हवाजिर, सख्त गर्मियों की प्यास की शिद्दत का जो अमल है, उस पर सब्र का जो अमल है, उससे छूट जाएगा। और दूसरे वो कयाम लयालिशिता, सख्त ठंड रातों में, सर्दियों के आलम में रातों का जो कयाम है वो अमल भी मुझसे छूट जाए। आदमी सख्त ठंडी पड़ती हो, बिस्तरों में दुबका हुआ रहता है, नरम गर्म लिहाफों के अंदर पड़ा रहता है, उठने की हिम्मत नहीं होती, मगर जिनके दिलों में अल्लाह की रजा का पहलू गालिब होता है, वो अपने उन नरम गुदास बिस्तरों को छोड़ करके उठते हैं, ठंडे पानी से वजू करते हैं और मुसल्ले पर खड़े होकर के अपने रब से नियाज, नजरो नियाज, मुनाजात और फरियाद में मशगूल हो जाते हैं। हजरत मुआज़ कहते हैं कि मौत की शक्ल में ये अमल की लज्जत मुझसे छूट जाएगी, मैं इस अमल से महरूम हो जाऊं, इसलिए रो रहा हूं। और तीसरा अमल वो उलमा की मजालिस। खुद इतने बड़े अल्लामा हैं, फकीह हैं, कह रहे हैं उलमा की मजालिस, उनमें हाजिर होना हलाल और हराम और जायज और नाजायज की बातें सुनने और समझने और जानने के अमल से मैं महरूम हो जाऊंगा। उलमा की मजलिसें तो हकीकत पुष्ट रुए जमीन की पुष्ट पर अल्लाह की जन्नतें हैं। लोगों ने क्या समझा हुआ है, आज दर्स होता है, इल्म हलाल और हराम की बातें होती हैं, लोग अपने कामों की तरफ निकल पड़ते हैं। उलमा की मजलिसें ये दुनिया में अल्लाह की जन्नतें हैं, मगर लोगों को इसका अंदाजा नहीं है। मगर कौन से उलमा, ये भी जान लो, जो उलमाए रब्बानी हैं, जिनके पास कुरान और सुन्नत का इल्म है, जो कुरान और सुन्नत के नूर से मनोवर है, वो उलमा है। आज बहुत सारे लोग ऐसे ऐसे उलमा को फॉलो करते हैं जो शिर्कियात की बात करते हैं, बिदात की बात करते हैं, जिनका मन है कुरान और हदीस नहीं, बल्कि उनके अपना ख्वाहिश नफ्स होता है, जल्लू फाजल्लू खुद भी गुमराह होते हैं, उम्मत को भी गुमराह करते हैं, और लोग उनकी बातें नहीं समझते। क्यों? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इन्ना मिनल बयान लसिहरा, बास बयान जादू होता है, और जादू ये कुफ्र है, और कुफ्र के साथ तारीफ नहीं होती बल्कि मजम्मत होती है। तलबा बैठे हुए मेरे सामने इस हदीस की तशरीह समझ ले, सुन ले इसको, इन्ना मिनल बयान लसिहरा, कुफर के साथ तारीफ नहीं होती बल्कि मजम्मत होती है। बाद लोग वाकई ऐसे होते हैं जिनका बयान बहुत ज्यादा असरअंदाज होता है, जो चरबुल लिसान तो होते हैं, तेज और तर्रार जबान तो होती है, मगर हक उनके पास नहीं होता, किताब और सुन्नत के नूर से वो महरूम होते हैं, शिर्क की बिदात की खुराफात की बातें करते हैं, कुरान और सुन्नत की उल्टी सीधी तशरीह और उसकी ताबी बयान करते हैं। एक तो वो हकीकी जादूगर है जो जादू करता है एक शख्स पर, एक पर्दे मुअय्यन पर, और दूसरा ये जादूगर है जो बयान करने वाला है, जो कुरान और सुन्नत का नाम लेकर के जादू कर रहा है। उसका वो जादू कम खतरनाक है, मगर इसका जो ये जादू ये ज्यादा खतरनाक है। क्यों? इसलिए कुरान और हदीस के नाम पर जो जादू कर रहा है, इससे एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों और हजारों लोग अपना इससे गुमराह हो रहे हैं। इन्ना मिनल बयान लसिहरा, बाज बयान जादू होता है। आमतौर से नुज़मा हज़रात जो नाज़िम होते हैं जलसों के, कॉन्फ्रेंसों के, ये हदीस पेश करते हैं, मगर उन्हें पता ही नहीं होता इस हदीस का असल मकसद क्या है। मुकर्रर साहब को बुलाने के लिए इन्ना मिनल बयान लसिहरा पेश करते हैं, पता ही नहीं होता कि इस हदीस का असल मकसद क्या है, इसकी असल तशरीह क्या है। हजरत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो रहे अपने तीन अमलों को छूट जाने से, उससे महरूम हो जाने की वजह से, कि सख्त सर्दियों की रातों में कयाम के अमल से मैं महरूम हो जाऊंगा। सूरज चमक रहा है,
चमक रहा है, सूरज के अंदर इज्जत है, शिद्दत है, तमाकत है, तेजी है, अच्छे अच्छे लोगों को प्यास लग जाती है। वहां कह रहे हैं कि मैं उस प्यास की शिद्दत के अमल पर सब्र का जो मामला है, मैं उस अमल से मैं महरूम हो जाऊंगा। अल्लाह पर, यह हमारे असलाफ की सोच, उनकी नीयत, उनका इरादा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है सौमली वाना आजिज़ी बिही, मैं ही इसका बदला दूंगा, मेरे अलावा कोई इसका बदला नहीं दे सकता। कयामत के दिन एक जालिम और मजलूम को तंत्रे के ऊपर खड़ा कर दिया जाएगा। जालिम भी खड़ा होगा, मजलूम भी खड़ा होगा। ये रोजा एक ऐसी इबादत है कि तमाम इबादतें तकसीम हो जाएंगी, मगर रोजा तकसीम होने वाला नहीं। दुनिया में जिन लोगों से मजालिम हो गए, जुल्म हो गए, किसी की गीबत कर ली, चुगली कर ली, नमीमा कर लिया, अल्लाह जालिम और मजलूम दोनों को कयामत के दिन खा दे। सहाबा किराम ने कहा रसूलुल्लाह, जालिम कयामत के दिन अपने मजलूम को कैसे राजी करेगा? दुनिया में तो उसने माल हथिया लिया, जमीन और जायदाद पर, प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया है, वहां तो रुपए पैसे तो होंगे नहीं, कैसे राजी करेगा मजलूम को? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिल हसनात वस्सैयात, जालिम की नेकियां लेकर के मजलूम को दे दी जाएगी और मजलूम के गुनाह उस जालिम के ऊपर ला दिए जाएंगे। नमाजें आएंगी उठा करके मजलूम को दे दिया जाएगा, हज आएगा, जिहाद आएगा, सबका खैरात आएंगे, सारी इबादतें आएंगी और सबको उस मजलूम के ऊपर, मजलूम को दे दिया जाएगा। रोजा भी आएगा, मगर इस रोजे को अल्लाह रब्बुल आलमीन मजलूम को नहीं देगा। रोजा तकसीम होने वाला वाली इबादत नहीं है। क्यों? इस वजह से अल्लाह फरमाता है इस रोजे का मैं ही बदला दूंगा, मेरे अलावा कोई नहीं बदला दे सकता है। असौमली वाना जिसे भी की तशरीह, तमाम इबादतें जो है तकसीम हो जाएंगी, मजलूम को दे दी जाएंगी, मगर जालिम का जो रोजा है, अगर उसने इस रोजे के हदूद को, इसके आदाब और शराइत को पास और लिहाज रखते हुए उसने रोजा रखा है, तो उसकी इस इबादत को अल्लाह रब्बुल आलमीन मजलूम को नहीं देगा। और मुझे वो हदीस भी याद आती है कि अल्लाह ताला जालिम और मजलूम को खड़ा करेगा, जालिम के मजालिम को अपने जिम्मे ले लेगा, दोनों खड़े हैं तंत्रे के ऊपर। और ये अदलो इंसाफ का जो तकाजा है, दो इंसानों के दरमियान तो कायम होगा ही, जानवरों के अंदर भी कायम है। जानवरों से कोई हिसाब किताब नहीं, मगर हुकूक का, जुल्म का जो मामला है, जानवरों से भी लिया जाएगा। युख्तसु लिशातिल करना मिनशातिल करना लिशातिल चलना, सींग वाली बकरी जिसने दुनिया में बगैर सींग वाली बकरी के ऊपर जुल्म ढाया होगा, मारा होगा, अल्लाह ताला कयामत के दिन उस बगैर सींग वाली बकरी को सींग अता फरमाएगा और उससे कहेगा, उसको अख्तियार देगा तू जितना चाहे उसको मार दे। अल्लाह फरमाएगा अनल मलिक, मैं मालिक हूं, मैं तीर हूं, मैं बादशाह हूं, आज अनस्तयान, मैं अब लोग इंसाफ कायम करने वाला हूं। तो बताइए, जब जानवरों का ही आलम है, उसके बाद अल्लाह ताला जानवरों से कहेगा कौन चुरावा, तुम सब कसम मिट्टी हो जाओ। जानवरों का ही आलम है तो फिर इंसानों के मजालिम का क्या आलम हो? गौर कीजिए, इसलिए जुल्म से बचिए। जुल्म की टहनी कभी बनती नहीं, नाव कागज की सदा चलती नहीं। अल्लाह ताला जालिम और मजलूम को कंधरे के ऊपर खड़ा करेगा और खड़ा करने के बाद सारी उसकी इबादतें जालिम की मजलूम को दे दी गई। अब उसके बाद जालिम की जो मजालिम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अपने जिम्मा ले लेगा। मजलूम देखेगा कि जन्नत के ऊपर जन्नत के बाहर नजर आ रहे हैं, जन्नत के महल्लात नुमाया और जाहिर हो रहे हैं, जन्नत के फर्दात रास्त जाहिर हो रहे हैं। मजलूम पूछेगा अल्लाह ये बागात कैसे हैं, जन्नत के महल्लात कैसे हैं, ये फलदार दरख्त कैसे हैं? अल्लाह कहेगा मजलूम से, मेरे बंदे ये सब कुछ तेरे लिए, ये जन्नत के बागात तू ले ले, ये महल्लात ले ले, ये जन्नत के फलदार दरख्त तू ले ले, मेरे साथ एक सौदा करिए, एक सौदा करिए मेरे साथ।
बंदा हैरान, सिस्टर अल्लाह सौदा किस चीज का? अल्लाह फरमाएगा मेरे इस बंदे को माफ कर, मेरे इस बंदे को माफ कर दे, मेरा ये बंदा दुनिया के अंदर मेरी रजा के खातिर मुझे खुश करने की नीयत से ये दुनिया के अंदर पूरे माह मुसलसल भूखा और प्यासा रहा, अनाजी भी मैं इसके रोजे का बदला दूंगा, मैंने इससे वादा किया था कि तुम जो शख्स भी मेरा बंदा जो भी बंदा दुनिया के अंदर रोजा रखेगा मुझको राजी और खुश करने के लिए उसको मैं बदला दूंगा। आज बदले की अल्लाह ताला की शान मुलाजा फरमाए किस तरह से अल्लाह ताला बदला था फरमाए, सारी चीजें जालिम की नमाज है रोजे सब कुछ मजलूम को दे देगा मगर रोजा नहीं देगा, रोजा तकसीम नहीं करेगा, यह है रोजे ऐसे भी मैं इसका बदला दूंगा। और जब अल्लाह ताला बदला देने पर आएगा तो अपनी शान के मुताबिक बदला देगा, बिलाखिर वो बंदा उसको माफ फरमा देगा और जन्नत के बदले जन्नत के महल्ला, जन्नत के बागार, जन्नत के फलदार दरख्त और जन्नत के खजाने अल्लाह ताला उसको दे देगा। الصوم لي وانا اجزي به की तशरीह में वक्त पूरा निकल गया, इसलिए इस रोजे की हिफाजत कीजिए। और हिफाजत क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नम अल आमालु बिन्नियात, अमलों का तमाम और सारे के सारे अमल का दारो मदार ये नीयत के ऊपर मुनहसिर है, तमाम अमलों की सेहत और उसकी कबूलियत ये नीयत के साथ खास है। बंदा अगर रेकार है दुनिया के सामने अपने रोजे को उछालता है तशहीर करता है तो वो खुद ब खुद अपने रोजे को बर्बाद कर लेता है, हालांकि ये ऐसी इबादत है जिसमें रिया का कोई इम्कान नहीं। और कल कयामत के दिन एक बंदा अल्लाह के सामने खड़ा किया जाएगा, बंदा बहुत खुश होगा, वह बेटा लहू मिन अल्लाह मा लम यकून यहतसिबून, बंदा बहुत खुश है, मगन है अपने आप में, मेरे पास तो इतने सारे हज हैं, इतने सारे नेकियां हैं, इतने सारे इबादात हैं, खुश है मगन है, नेकियों का पहाड़ उसके पास है, मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके उस नेकियों के पहाड़ को हवा मंसूरा बना देगा, जर्रात बना करके बिखेर देगा। और अल्लाह की अदालत से ऐसा फैसला सादिर होगा जो बंदे को वह गुमान भी नहीं होगा। अल्लाह फरमाएगा आइन अल मुराहून, ओ रियाकारो मक्कारो इधरो इला मन रायतुमो, चले जाओ उनके पास जिनको दिखाने के लिए तुमने ये इबादतें की हैं, जिनको दिखाने के लिए तुमने ये अमल किया है, जाओ उनके पास देखो कुछ मिलता है कि नहीं, हमारे पास तुम्हारे इन अमल की कोई जगह नहीं है, कोई बदला नहीं, हम तो उस अमल की जजा देते हैं जो खालिस हमारे लिए किया गया हो, जो हमको खुश करने के लिए किया गया हो, हम उस अमल की जजा देते हैं, जिस अमल जिस इबादत के अंदर रिया और नमूद का शायबा पाया गया वो अमल अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है। इसलिए अपने इस रोजे की हिफाजत करो, और अगर मैं ये बात कहूं तो शायद पे जाना हो कि इफ्तार के वक्त इफ्तार पार्टियों के वक्त जो तस्वीर होती है, जो वीडियो बनाई जाती है, जो फोटो ली जाती है दोस्तों अहबाब के साथ शेयर की जाती है, पूरी दुनिया पर सोशल मीडिया पर शेयर की जाती है, कहीं आपका यह अमल आपके दिन के पूरे रोजे को कहीं बर्बाद हो जाए, बचिए इस तरह के अमल से। और वो लोग भी जो रमजान के अलावा दीगर अय्याम में उनकी आदत उनकी फितरत होती है, उनकी चाल ढाल होती है, रमजान आते ही सर पे टोपी जुब्बा कुप्पा और न जाने कैसे कैसे चीजें पहन करके लगा करके रोजे का इश्तिहार बने फिरते हैं, बचिए इन तमाम अमल से। फर्क हो तो सिर्फ आपके अखलाक का फर्क हो, आपके तसर्रुफात का फर्क हो, आपके इखलास लिल्लाह का फर्क हो। और अफसोस कब होता है, एक आदमी जो गैर रमजान में दुनिया के नाम पर न जाने कैसे कैसे खुराफात और कैसे कैसे एक्टिंग करता है, रमजान आते ही अल्लाह अकबर वो दीन का दाई बन जाता है, रमजान से पहले बेहयाई हो,
और तरह तरह के खुराफात। मैं नाम ले लेना चाहता हूं, एक मशहूर एंकर है, एक मशहूर एंकर है, नाश्ता गाता और पता नहीं क्या क्या खुराफात करता है, मगर रमजान आते ही स्टेज लगा करके लोगों को गुमराह करने के लिए मुफ्ती बन जाता है। ऐसे ऐसे लोग बड़े बचिए इन तमाम चीजों से, रोजे की हिफाजत कीजिए। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, इदा काना यौमुका साइमन फलयसुम समउका व बसरुका व लिसानुक, जब तुम्हारा रोजा हो तो सिर्फ पेट का रोजा ना हो बल्कि तुम्हारी कानों का, तुम्हारी आंखों का, तुम्हारे ज़बान का भी रोजा हो। वला तुज़ी खादिमक, अपने खादिमों को, नौकरों को, अपने मातहतों को उनको तकलीफ ना दो, उन पर चीखो नहीं, चिल्लाओ नहीं, और खास तौर से अपनी बीवी के ऊपर नहीं बरसो। रमजान के अय्याम में भूखे प्यासे आप भी, आपकी बीवी मोहतरमा भी है, रमजान के अय्याम में खास तौर पर बीवी का ख्याल रखो, वो भी आपके मातहत है, आप मर्द हैं, आप कौवाम हैं, आप निकरा रमजान में क्या होता है आमतौर से, जरा जरा सी बात पर चीखो पुकार और लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। अपने रोजे को फासिक मत कीजिए, खराब मत कीजिए, हिफाजत कीजिए अपने रोजे। और इसी तरीके से शिर्क से, बिदआत से अपने रोजे की हिफाजत कीजिए। आज एक अजीब तमाशा है कि रोजे की इब्तिदा भी बिदआत से और इंतहा भी, इख्तिताम भी बिदआत होता है। रोजे की नीयत जबान से करना पेशों में गदिन नवई तुम इंशा अल्लाह रमजान, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबे इकराम से साबित नहीं है। नीयत, इसका इरादा, इसकी महल जो है कल्ब है, नीयत ये कल्ब के, दिल के इरादे का नाम है, जबान के तलफ्फुज़ का नाम नीयत नहीं है। और एक ऐसी दुआ और एक ऐसी बिदात के साथ रोजे का इख्तिताम होता है, अल्लाहुम्मा लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़तरतु, इस दुआ के ऊपर रोजे का इख्तिताम होता है। ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबे इकराम से साबित नहीं है दोस्तों। इसलिए सुन्नत की छाप हो आपके रोजे के ऊपर, आपके अमल पर सुन्नत की मुहर हो, इखलास हो, शिर्क और बिदात से इज्तनाब हो, वो अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा। और एक गलती जो आम तौर पर हमारे समाज के अंदर होती है, रमजान के महीने में इफ्तार के वक्त लोग काम काज में मशगूल रहते हैं, हमारी माएँ और बहनें किचन में मशगूल रहती हैं, इफ्तारी के इंतजाम इंसलाम में, अजान का वक्त हो चुका होता है, इफ्तार का वक्त हो चुका होता है, लोग दौड़े भागे इधर उधर से आकर के पानी खजूर जो भी मैसर होता खा भी लेते हैं। ये वक्त नहायत ही कीमती और बहुत महंगा वक्त है, इस वक्त बंदे की दुआएं कबूल होती हैं। ये वक्त ऐसा है कि इस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों की गर्दनों को जहन्नम से आजादी देता है, आजाद करता है। लिहाजा इफ्तार के वक्त से 15-20 मिनट पहले ही दस्तरखान लगाए जाए, खुद भी बैठें, अपने घर की खवातीन को भी बिठाएं, दुआएं करें अल्लाह के हुजूर, अल्लाह से रोएं, गिड़गिड़ाएं, अपने गुनाहों से तौबा करें, आपकी घर की खवातीन भी दुआएं करें और ये दुआएं करें, اللهم آت رقابنا من النار، اللهم آت رقاب أمهاتنا من النار، اللهم آت رقاب آبائنا من النار، اے اللہ تو ہماری گردنوں کو جہنم سے آزادی آزادی عطا فرما، اے اللہ ہمارے والدین کی گردنوں کو جہنم سے آزادی عطا فرما، اے اللہ ہمارے ماؤں کو گردنوں کو جہنم سے آزادی عطا فرما، یہ دعائیں کریں آپ، ہمارے والدین جو رخصت ہو چکے ہیں وہ ہماری دعاؤں کے بہت محتاج ہیں، कदम कदम पर मोहताज है वो, आज हम उनके लिए दुआएं करें। आप मस्जिद में आते हैं नमाज पढ़ने के लिए, आपके वो तमाम दोस्त अहबाब जो चंद साल पहले, एक साल, दो साल, चार साल पहले आपकी इसी मस्जिद में आपके साथ कदम से कदम लगा करके, कंधे से कंधा मिला करके नमाज पढ़ते थे, आज वो आपके दरमियान नहीं है, वो अल्लाह की पास चले गए, आप उनके लिए दुआएं कीजिए, आप उनकी मगफिरत के लिए दुआ कीजिए। ये रोजे का मकसद है, ये रोजे की रूह है। आप दुआ कीजिए, हमारे कितने मुसल्लियान जिनको मैं थोड़ा बहुत जानता हूं, हमारे वहीद दा, बकर दा, खालिद और इसी तरह से इकबाल दा, अमानुल्लाह साहब और वहीद दा वगैरह, कितने मुसल्लियान गुज़िश्ता साल हमारे साथ थे, आज हमारे साथ नहीं है।
और क्या पता किसी को कि अभी हमें ये रमजान नसीबों की ना हो, अगले साल हम जिंदा रहे या ना रहे, किसी को क्या मालूम है। इस महीने एक मुकद्दस महीना है, इस महीने की इबादत, इसकी रूह को आप फरामोश ना करें, अल्लाह से दुआएं करें। ये वक्त बड़ा कीमती है, और उसके बाद आप तमाम उम्मत मुसलमान के लिए अल्लाह ताला शाम के, फिलिस्तीन के, बर्मा के, यमन के, और बिलखसूस हिंदुस्तान के मुसलमानों की हिफाजत करवाएं। ये तमाम दुआएं आप करें, ये रोजे का असल मकसद है। मगर किचन में खाना बनाते हुए, लोग काम करते हुए, साड़ी फोल्डिंग और ये करता वो करने के चक्कर में इस जो कीमती और महंगा वक्त, उस वक्त को फरामोश कर देते हैं। अल्लाह ताला हमें रोजे का मुकम्मल एहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें इस रोजे की खैर बरकत अता फरमाए, अल्लाह ताला इस महीने को हमारे गुनाहों की बख्शिश का जरिया बनाए, अल्लाह ताला हमें इस माह मुकद्दस में ज्यादा से ज्यादा खैर, ताआत, नेकियां, इबादत, जिक्र व अज़कार करने की तौफीक अता फरमाए। एक गुजारिश आप लोगों की खिदमत में ये है, बड़े ही अदब और बड़े ही एहतराम के साथ, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मस्जिद की पेंटिंग डेंटिंग का काम चल रहा है, मस्जिद की इस्लाह का काम चल रहा है, ताउन की ज़रूरत है, काफ़ी अखराजात हैं, तकरीबन 5 लाख के आसपास का बजट है। आप हजरात से नहायत ही पुरखलूस और अदब के साथ गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की राह में ताउन करें, खर्च करें। वमा तुकद्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैर तजिदूहु इंदल्लाह हुवा खैरुन वअअज़म अजरा। अल्लाह ताला आप लोगों के माल में, औलाद में, सेहत में, उम्र में बरकत अता फरमाए। आपको ये रोज़ा आपके लिए मफ़रत का जरिया साबित होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपको ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अकूल लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।